अस्सलाम वालेकुम वीवर, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ सब फ्री से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल ऐसे है टेक्निकल घर के। दोस्तों आज बात करते हैं कि इलेक्ट्रिक हीटर में अगर आपका घर में इलेक्ट्रिक हीटर ख़राब हो जाए तो उसका राड ख़राब हो जाता है अक्सर। तो उसमें राड डालने का तरीका आपसे शेयर करेंगे। साथ ही साथ गुजारिश है कि जो भाई चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। आपने वीडियो पूरी देखनी है ताकि मुकम्मल मालूमात के साथ आपसे ये वीडियो शेयर हो जाए। तो दोस्तों इसका ये लगा हुआ है, इसके अंदर ये चीज़ लगी होती है। इसको हम इसके अंदर डाल के इसको यहाँ पे फिट करके, यहाँ पे ये फिट होता है तो इसके अंदर फिट करके हम इसको दोबारा रिपेयर करेंगे। ये इसकी पतरियाँ राड को काबू करने के लिए, ये जो पतरियाँ इस राड के अंदर लगती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं काम कर रहा हूँ, आपने भी अपने काम को खुद सर अंजाम दे सकते हैं, खुद कर सकते हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हैं मैंने इसके अंदर डाल दिया है, इसको सीधा करके डालना है। इस तरह से हम डालेंगे तो इसके अंदर ये सीधा पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने इसके अंदर डाल दिया है, ये वाली पतरी एक डल गई है, अब दूसरी डाल देते हैं। तो इस तरह से हमें इसके अंदर डाल देनी है। तो अभी मैं इसको इसके अंदर लगा के आपको चला के चेक कराऊंगा। सर्दियों में जो हर घर की ज़रूरत है, अक्सर ये ख़राब होते रहते हैं हीटर, आप भी अपने काम को खुद अंजाम कर सकते हैं। दोस्तों ये राड आपको मार्केट से 250, 300, 350 की रेंज में मिल जाएगा। अगर आप खुद अपने काम करेंगे तो आपके पैसे में बचत हो जाएगी। तो इस तरह से हमने इसके अंदर ये पतरियाँ लगा के यहाँ पे हम इसको फिट करेंगे और इस तरह इसके अंदर भी हम डाल देते हैं। ये पतरी फिट है, इसको ऐसे ही डाल देंगे हम, जैसे कि आप देख रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमने इसके अंदर ये पतरी डाल दी है। तो इस तरह से हम इसका पूरा काम मुकम्मल करेंगे और आपसे वीडियो शेयर करेंगे। मुकम्मल मालूमाती वीडियो है दोस्तों, आपने पूरी वीडियो देखनी है ताकि मुकम्मल मालूमात आप भाइयों को हासिल होती रहे। तो इस तरह से हमने इसको उसके अंदर डाल देना है और इसको पका कर लेना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर ये लगा लिए हैं। आगे से इसको प्रेस कर देंगे और इसके साथ हमने ये एक और इस तरह का है वो भी डाल लेते हैं, वो नीचे गिर गया है। तो इस तरह से फ्रेंड हमने ये भी इसके अंदर डाल के इसके अंदर फिट कर देना है ताकि राड अपनी जगह पर खड़ा हो जाए। ये पतरियाँ होती हैं जो राड को पकड़ती हैं, ये आपने अच्छे तरीके से टाइट कर लेनी है ताकि एक जगह पे ये पकड़ कर लें और ये राड अपनी जगह से लें। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने राड अपनी जगह पे लगा दिया है। तो ये आप देख सकते हैं हमने अपनी राड को इसको लगा दी है। अब राड की जो वायर है दोस्तों हमने इसमें से बाहर की तरफ ले लेनी है। राड की वायर हमने इस राख में से बाहर की तरफ लेके इसको पीछे निकाल देनी है। पीछे निकाल के हम इसको पीछे ये जो वायर हैं आप देख सकते हैं, ये हमने बैक की तरफ इसकी वायर ले ली है। तो इस तरह से हम इसके अंदर से दोस्तों ये आप देख सकते हैं राड हमने इसके अंदर फिक्स कर लिया है और ये पीछे जो दो वायर लगी हैं इसके साथ हमने ये वायर कनेक्ट कर देनी है और हम इसको फिर दोबारा से बंद करेंगे। तो इसके अंदर हम स्लीव चढ़ाएंगे। ये स्लीव है दोस्तों, ये हीट अप नहीं होती, सल्फर टेप की जगह आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं हीटर का राड लगाने का तरीका आपसे शेयर किया है। तो इसी तरह से आप भी अपना काम खुद कर सकते हैं, अपने घर के हीटर खुद मरम्मत कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं हमने इसको डायरेक्ट चलाया हुआ है। नया राड लगाने का तरीका आपसे शेयर किया है। जो भाई व्यूअर जो नए हैं चैनल पे, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें और साथ ही साथ वीडियो को शेयर और लाइक भी करें ताकि मज़ीद लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो उम्मीद करता हूँ कि आप भाइयों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस तरह से आप अपने इलेक्ट्रिक हीटर, जैसे कि सर्दियों में इसका इस्तेमाल ज़्यादा है तो हर घर में ये लाजमी हर घर में की ज़रूरत है, इस्तेमाल होता है, तो आप इसको खुद रिपेयर कर सकते हो जैसे कि आपके सामने वीडियो में बताया। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।